बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसम में अचानक से बड़ी तब्दीली आने वाले 10 रोज़ के दौरान 15 से 25 जनवरी के दौरान मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा? मुल्क गिर नया सिलसिला, मूसलाधार बारिशें, बर्फबारी, गरज चमक, शदीद सर्द हवाएं। अपने इलाके का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट करें और वीडियो को लाजमी आखिर तक देखें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो आने वाले 10 रोज़ के दौरान यानी 15 से 25 जनवरी के दौरान मुल्क भर के अक्सर इलाकों में मौसम शदीद सर्द, वस्ती मैदानी हिस्सों में बिलखुसूस पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध का सिलसिला बरकरार रहेगा। इसी दौरान दो मगरबी सिलसिले भी मुल्क को मुतासर कर सकते हैं, जिनमें से एक सिलसिला कमज़ोर तो दूसरा ताकतवर नया सिलसिला हो सकता है। मगरबी हवाओं का पहला नया सिलसिला 16 और 17 जनवरी से दाखिल होगा, जो कि महदूद वाले इलाकों को मुतासर करेगा, जिसके बाद पाले खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर में मौसम जुज़वी अबरालूद रहने के साथ कहीं कहीं पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी मुतवक्की है, जबकि बलूचिस्तान, पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा के दीगर इलाकों में मौसम जुज़वी अबरालूद रहेगा। तमाम बारिशों का दूसरा नया सिलसिला 21 जनवरी से लेकर 26 जनवरी तक मुल्क भर को मुतासर कर सकता है, जिसके बाद उम्मीद है कि बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में तेज़ ठंडी हवाओं, गरज चमक के साथ कहीं सी तेज़ सी मूसलाधार बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी के इम्कानात मौजूद है, जबकि कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के भी वादियों में बारिश और अच्छी बर्फबारी मुतवक्की है। नोट फरमा ले, बारिशों और बर्फबारी के बाद एक ताकतवर तरीन सर्दी की लहर मुल्क को मुतासर कर सकती है। सिंध से कश्मीर तक दर्जा हरारत में नुमाया कमी हो सकती है, साथ ही शदीद सर्दी पड़ने की तवक्को है। मजीद होगा वही जो अल्लाह ताला चाहेगा। बहुत शुक्रिया।